पेरी इनको कहो को चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। पेरी देते हैं ये। हेलो शावलू जी, वी आर बैक विद अनदर व्लॉग। तो कैसे आप लोग, मैं आ गया हूँ एक और ज़बरदस्त किस्म व्लॉग के साथ। तो अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना, लाइक के दबाना तो बिल्कुल भी मत भूलना। अभी बज रहे 3 बज रहे और बहुत ज़्यादा तेज़ धूप आ रही है। मैंने सोचा कि गार्डन को और फूलों को पानी दे दिया जाए, मज़ा आ जाएगा और टाइम पास भी हो जाएगा और व्लॉग भी बन जाएगा। चलो स्टार्ट करते हैं। कहूँगा कि पानी लगा दे। और पानी ये क्या हुआ पड़ा है, अरे यार ये हटाना पड़ेगा पहले तो। अरे यार ये हट गया। और अभी मैं अपनी भतीजी को कहूँगा कि पानी स्टार्ट कर ले। स्टार्ट करो पानी, जल्दी स्टार्ट नहीं हो रहा, जल्दी करो। खुद स्टार्ट करना पड़ेगा। हो पानी आना स्टार्ट हो गया है। और यहाँ से पाइप को मैं ज़रा इस साइड पर ले आता हूँ ताकि आराम से मैं गार्डन को पानी दे दूँ। पहले गर्म पानी आ रहा है तो पहले गर्म पानी को यहाँ पे वो कर देते हैं, ठंडा पानी स्टार्ट कर लेता हूँ। और ये ठंडा पानी आना स्टार्ट हो चुका है। फायदा पाइप खोलो, पाइप को खोलो, पाइप खोलो, वो सारा पाइप जो है ना उसको खोलो। अब बस इंजॉय करो और नेचुरल साउंड सुनो। तो ये वाली जगह तो ज़्यादा ही कुछ अजीब है, तो इसको तो और भी अच्छा देना पड़ेगा। तो धूप बहुत ज़्यादा है तो यहाँ से मैं पानी देता हूँ यहाँ दूर दूर तक, आगे नहीं जाता क्योंकि धूप बहुत ज़्यादा तेज़ है धूप। अभी मैं जाता हूँ उस साइड से, उस साइड पर भी देना पड़ेगा मुझे। तो गार्डन को तो पानी दे दिया गया और अभी इनको देते हैं। ये पूतना है, पूतना। आ गया, इसमें भी देते हैं। ये सूखा हुआ है, इसको भी दे देते हैं। और इसको भी दे देते हैं।
सबको पानी देंगे, सबको देंगे, सबको। ये एलोवेरा को भी दे देते हैं, एलोवेरा को। सो यहाँ इनको तो दे दिया सारे। हाँ, और उस साइड पे भी रहते हैं। इनको भी दे देते हैं। एलोवेरा वहाँ पे भी लगा हुआ है। ये पता नहीं क्यों सूखा पड़ा है। सो इन सब को पानी दे दिया गया है। सिर्फ एक मिडल वाली लाइन रह गई है, उसको हम वहाँ से स्टार्ट करेंगे यहाँ से। तो इस तरह सारा पानी इस तरह चला जाएगा, इस तरह। तो 45 इधर यहाँ रख लेते हैं, ठीक है। यहाँ से पानी स्टार्ट होगा और यूँ यहाँ से जाएगा, ठीक है। और यूँ जाएगा वहाँ से वहाँ तक। सो पाइप का हम उठा के आगे ले जाएंगे, इसी तरह करेंगे। जाल के लिए यहाँ पर दे देते पानी, चेक करें। चेक कर, पूरे गार्डन को पानी आज देंगे हम। तो पानी तो दे, वहाँ पर तो पानी जा रहा है और मेरे सारे कपड़े गीले हो चुके हैं। चेक करें, पानी देने ये भी रह चुके हैं 3। तो पहले इनको दे देते हैं पानी, ठीक है। ये पानी यहाँ से जाएगा, ठीक है। यहाँ से इनको दे देते हैं, ये बाद में भूल ना जाऊँ मैं। एक तो हो गया और एक ये वाला है। और अगर जो आपको बीच में गोबर दिख रहा है ना, तो ये गोबर हम जानबूझ के इनके लिए ले आए हैं, क्योंकि इनसे इनकी ग्रोथ बहुत ज़्यादा तेज़ होती है। तो पानी यहाँ से जाएगा वहाँ तक। सो पानी यहाँ से इस तरफ जा रहा है, चेक करें, ये चेक करें। यूँ जाएगा पानी इस तरफ। तो ये ज़्यादा तेज़ी से नहीं जा रहा, तो हम यहाँ पर रख लेते हैं ताकि यहाँ से तेज़ी से जाए। तो इस साइड पे भी हो गया। तो अभी इसको हम ले जाते हैं, यहाँ से स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है। पूल चेक करें। सो अभी पानी वहाँ तक जाएगा, ठीक है, वहाँ तक और वहाँ पे बंद है। सो जैसे ये फुल हो जाएगा सारा का सारा, सो यहाँ से मैं पाइप यहाँ रखूँगा उस साइड पर। सो वो वाला साइड जो है ना, वो फिर वो वाली लाइन भी फुल हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ रख के हम यहाँ रख लिया हमने पाइप, और ये इस तरह पूरी लाइन यहाँ तक फुल हो जाएगी। और फिर हम यहाँ रखेंगे, फिर इस वाली लाइन को फुल करेंगे। तो इस तरह पूरा गार्डन जो है ना, पूरे गार्डन को पानी मिल जाएगा। ये फुल हो चुकी है। इसके बाद पाइप को लेकर हम चलते हैं, यूँ लेकर और पानी यहाँ पे भी आ गया है और पैरी भी यहाँ से जा रही है। तो अभी यहाँ पर रख लेते हैं ताकि ये वाली लाइन जो है ना, ये वाली फुल हो जाए, ताकि कंप्लीट हो जाए। और जो मैंने पहले पानी दिया था, ये चेक करें, ये
ख़त्म, पी लिया गया, अभी पानी दिया था। पेरी, इनको कहो को चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। पेरी कहो ना इनको, पेरी इनको कहो कि चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। ये पानी आ रहा है, और यहाँ तक फुल हो जाएगा। ये चेक करें, ये पानी आ रहा है और यहाँ से अभी ये फुल हो ही जाएगा। आखिरकार कंप्लीट हो जाएगा पानी, पूरे गार्डन को मैंने पानी दे दिया है। सो यहाँ पर करते हैं व्लॉग का एंड। अगर व्लॉग अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना और बेल आइकन दबाना तो बिल्कुल भी मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग के साथ। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, बाय।